क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर यह सॉफ्ट चप्पलें प्लास्टिक से कैसे बनाई जाती है? चलिए आज आपको दिखाते हैं। दरअसल चप्पल बनाने के लिए सबसे पहले प्लास्टिक के दानों को लिया जाता है और साथ ही कुछ अलग रंग के प्लास्टिक के दानों को भी इन सफेद रंग के प्लास्टिक के दानों के साथ मिक्स कर देते हैं। इसके बाद वेट मशीन की मदद से इन प्लास्टिक के दानों का बराबर वजन करके प्लास्टिक के कप में भर लेते हैं। इसके बाद चप्पल बनाने वाली मशीन को पानी के हाई प्रेशर से साफ करा जाता है और प्लास्टिक के वजन करे गए दानों को चप्पल के सांचों में डाल दिया जाता है और मशीन को बंद कर दिया जाता है और यह मशीन 5 मिनट में चप्पल बनाकर तैयार कर देती है। फिर इन गर्मा गर्म चप्पलों को पैर के ढांचे में लगाकर रख देते हैं, जिससे यह प्रॉपर शेप में आ जाती है और अब यह चप्पल मार्केट में जाने के लिए तैयार है।